तो नाज़रीन, मुल्क भर में सर्दी की शिद्दत बरकरार है। कहीं हल्की और कहीं तेज बारिश का इम्कान है। मुख्तलिफ इलाकों में बर्फबारी का सिलसिला भी जारी है। लाहौर समेत पंजाब के मैदानी इलाकों में धुंध की वजह से सर्दी की शिद्दत बरकरार है। मोटरवेज को मुख्तलिफ मकामात से बंद कर दिया गया है। मुख्तलिफ शहरों में हमारे नुमाइंदगान मौजूद हैं जिनसे मौसम की ताज़ा तरीन सूरत हाल जानेंगे। लाहौर से गुलाम मुर्तज़ा, कोयटा से अब्दुल जब्बार और मुल्तान से ब्यूरो चीफ शहजाद फरीद हमारे साथ मौजूद होंगे। लाहौर का रुख करते हैं। सबसे पहले गुलाम मुर्तज़ा, बताइएगा कैसा मौसम है लाहौर का और बारिश का क्या इम्कान है? जी, लाहौर का मौसम मजीद सर्द हो चुका है क्योंकि ठंडी हवाएं चल रही हैं। शहर पर आसमान पे काले बादलों का बसेरा भी है, साथ धुंध की शिद्दत भी बरकरार है। तो लाहौर का मौसम मजीद सर्द हो चुका है, दर्जा हरारत कम हो चुका है और इसी तरह महकमा मौसमियात की जानिब से पेशनगोई की गई है कि आज से 20 तारीख तक लाहौर और पंजाब के कुछ इलाकों में हल्की बारिश का इम्कान जाहिर किया गया। आज भी लाहौर में बारिश होगी, अगले 2 रोज भी लाहौर में बारिश की पेशनगोई की गई है। लेकिन साथ ही बात करें तो गिरदोनवा में धुंध की शिद्दत उसी तरह बरकरार है और उसमें कमी वाकई नहीं हुई। हद्दे निगाह महदूद है, शहर के अंदर हद्दे निगाह कुछ बेहतर है, जिसकी वजह से शहरियों को शहर के अंदर सफर करने में ज्यादा दिक्कत का सामना नहीं करना पड़ा। लेकिन गिरदोनवा और मैदानी इलाकों में शहरियों को सफर करने में दिक्कत का सामना करना पड़ रहा है। मोटरवे M2 लाहौर से इस्लामाबाद बंद है और M3 लाहौर से दरखाना तक भी बंद है। फजाई ऑपरेशन भी मुतासिर है। फ्लाइट ऑपरेशन जो है वो तकरीबन घंटों ताखीर का शिकार है। ट्रेनों की आमदरफ्त कराची से लाहौर आने वाली या पंजाब में या पेशावर जाने वाली जो ट्रेनें हैं वो तकरीबन 6 से 8 घंटे ताखीर का शिकार है। मोटरवे इंतजामिया की जानिब से शहरियों को हदायत भी की गई है कि शहरी इस मौसम में सफर करने से गुरेज करें। अगर वो सफर कर रहे हैं तो एहतियाती तदाबीर पर अमल करते हुए सफर करें, रफ्तार सुस्त रखें और एक गाड़ी से दूसरी गाड़ी के दरमियान वजह से मुश्किलात हैं लाहौर में, पंजाब के मैदानी इलाकों में। गुलाम मुर्तज़ा, आप हमारे साथ ही रहेगा। कोयटा की सूरत हाल जानेंगे जहां अब्दुल जब्बार हमारे साथ होंगे। अब्दुल जब्बार, कोयटा का मौसम कैसा है? जी शुक्रिया। बिल्कुल, कोयटा शहर में गुज़िश्ता शब से बारिश का सिलसिला वक्फे से जारी है, जिसके बाद जो है सर्दी की शिद्दत में भी काफ़ी इजाफा हो चुका है। ताम सर्दी की शिद्दत में इजाफे के बाद यहाँ पर शहरियों को बड़ी शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। बारिश का सिलसिला ना सिर्फ कोयटा में बरसा बल्कि सूबे के दीगर अजला में भी ज़ियारत और इसके अलावा कलात, खुजदार, नोकुंडी, चमन वहाँ पर भी बारिश हुई, जिससे जो है सर्दी की शिद्दत में काफ़ी इजाफा हो चुका है। महकमा मौसमियात ने आइंदा 24 घंटों के दौरान सूबे के बेशतर अजला जिनमें चमन है, किला सैफुल्ला है, कलात, गवादर, खानोज़ई और कान में तरजी में मजीद बारिशों का भी इम्कान जारी किया गया है। अगर बारिश की बात की जाए तो यहाँ पर जो महकमा मौसमियात के मुताबिक कोयटा शहर में इस वक्त तक जो है 9 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड किया गया है, जबकि नोकुंडी शहर में 3 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड किया गया है। महकमा मौसमियात ने आइंदा 24 घंटों के दौरान जो है सूबे के बेशतर अजला में मजीद बारिशों की पेशगोई भी की गई है। अब्दुल जब्बार साथ ही मौजूद रहेगा। रुख करते हैं मुल्तान का। ब्यूरो चीफ शहजाद फरीद हमारे साथ मौजूद हैं। शहजाद, बताइएगा मुल्तान में मौसम कैसा है? जी शुक्रिया। सर्दी की शिद्दत चूंकि बढ़ चुकी है तो इसमें धुंध भी है। वो रात गए से मुल्तान और इर्दनवा पे पूरे जनूबी पंजाब में इस वक्त धुंध के बादल छाए हुए थे और रात गए M4 और M5 मोटरवेज जो है मुख्तलिफ मकामात पर बंद कर दी गई थी, जो कि अब इस वक्त जो है वो विजिबिलिटी क्लियर होने पर जो है मौसम कुछ बेहतर होने पर जो है वो इनको खोला गया है और मोटरवे पर लोगों ने दोबारा से सफ़र करना इस वक्त शुरू कर दिया है। मैं इस वक्त मौजूद हूँ हेड मोहम्मद वाला रोड पर, जो कि मुल्तान का एक जो है नवाही इलाका है और यहाँ पर भी इस वक्त धुंध जो है वो बादल जो है वो छट रहे हैं और मौसम जो है वो विजिबिलिटी चूँकि क्लियर हो रही है। ताहम इस वक्त तक ठंड की शिद्दत जो है वो बरकरार है और शहरी जो है वो सफ़र जो है वो एहतियात से करें, ऐसा कहा जा रहा है मोटरवे इंतजामिया की जानिब से भी और ट्रैफिक पुलिस की जानिब से भी कि फोग लाइट्स का भी इस्तेमाल किया जाए और जो भी हिदायत है उन पर अमल किया जाए और गैर ज़रूरी सफ़र से जो है वो गुरेज किया जाए, क्योंकि रात गए जो है वो धुंध पड़ जाती है। अक्सर मकामात पर मोटरवेज भी बंद कर देते हैं और आम शाहराहों पर भी जो है वो हादसात जो है वो बढ़ जाते हैं, जिस वजह से जो है वो एहतियाती तदाबीर के लिए सारे मुल्क में सर्दी में इजाफा हो चुका है और धुंध भी छाई हुई है। आप मुल्तान से ब्यूरो चीफ शहजाद फरीद, कोयटा से अब्दुल जब्बार और लाहौर से गुलाम मुर्तज़ा हमें अपडेट कर रहे थे। आप तीनों का बहुत शुक्रिया।